ये पड़ा हुआ ये है ना, दोपहर 3 टाइम डालते हैं उसको। हाँ ये माशाल्लाह अपने ही प्लाट में पाले हुए बकरे दुम्बे वगैरह हैं। ये दुम्बा है 4 महीने का। ये सामने वाली बकरी के ये 2 बच्चे हैं। ये आंडू बकरा रखा है। ख़रीद और फ़रोख्त के हवाले से या अपने जानवर रखवाने के हवाले से आप फ़ात भाई से रब्ता कर सकते हैं। कॉन्टेक्ट नंबर है 0312 20 39 842। गुलशन इलाही पे प्लॉट मौजूद है। रखवाली के लिए अलग से बंदे भी मौजूद हैं। पूरा बेहतरीन सेटअप है। खुडियाँ वगैरह बनाई हैं पानी की, चारे वारे की। इसके अंदर चारा लाया नहीं होगा। और इसके अंदर बच्चा है। हाँ ये भी लगी इसको यहाँ से बांधना पड़ेगा। बांध दे, नहीं बांध तो कोई नहीं बांधना खिसका के। इसको मैं तो बोल रहा हूँ अलग अलग करके कर दे, है ना। एक साइड पे ये वाले, एक साइड पे ये वाले। जरूरी नहीं है कि छोटों को बांधिए, बकरियां हाथ बांध दी, सही है ना। ये जो है ना, ये वो दुम्बा